ବର୍ତ୍ତମାନ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ଉପରେ ନଜର ପକାଇବା। ଏନ୍ଆର୍ସି ନେଇ କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହାଙ୍କ ବଡ଼ ବୟାନ। 2024 ପୂର୍ବରୁ ସାରା ଦେଶରେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ହେବ ଏନ୍ଆର୍ସି। ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ନେଟୱାର୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ଏଡିଟର ଇନ୍ ଚିଫ୍ ରାହୁଲ ଯୋଶୀଙ୍କୁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁରେ ଏହା କହିଛନ୍ତି ଶାହା। ଏନ୍ଆର୍ସି ଆଗାମୀ ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ନିର୍ବାଚନରେ ଏକ ମୁଖ୍ୟ ପ୍ରସଙ୍ଗ ହେବ ବୋଲି ଶାହା କହିଛନ୍ତି। ବିହାରରେ ନୀତିଶ କୁମାରଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ହିଁ ବିଜେପି ଜେଡି ଆସନ୍ତା ବର୍ଷ ବିଧାନସଭା ନିର୍ବାଚନକୁ ଓହ୍ଲାଇବ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ଶାହା। ২০২৪ ପୂର୍ବରୁ ସାରା ଦେଶରେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ହେବ ନ୍ୟାସନାଲ ରେଜିଷ୍ଟର ଫର୍ ସିଟିଜେନ୍ସ ଏନ୍ଆର୍ସି। କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହା ଦେଇଛନ୍ତି ଏହି ବଡ଼ ବୟାନ। ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ନେଟୱାର୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ଏଡିଟର ଇନ୍ ଚିଫ୍ ରାହୁଲ ଯୋଶୀଙ୍କୁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ ଇଣ୍ଟରଭ୍ୟୁରେ କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି ଯେ 2024 ପୂର୍ବରୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ସାରା ଦେଶରେ ଏନ୍ଆର୍ସି ଲାଗୁ ହେବ। ଏହା ସହ ଆସାମରେ ଏନ୍ଆର୍ସି କାର୍ଯ୍ୟକାରିତାରେ ଯେଉଁ ସାମାନ୍ୟ ତ୍ରୁଟି ବିଚ୍ୟୁତି ହୋଇଛି ତାକୁ ସୁଧାରିବାକୁ ପ୍ରୟାସ ଚାଲିଥିବା କହିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ। ନ୍ୟାସନାଲ ରେଜିଷ୍ଟର ଅଫ୍ ସିଟିଜେନ୍ସ କ୍ୟା ଆପନେ ଆପନେ କହା ହେ କି ୟେ କବ ତକ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ହୋ ପାଏଗା ଆପକା ୟେ ରୋଡ୍ ମ୍ୟାପ୍ କ୍ୟା ହେ ଆପ ୟେ ହର ଜଗେ ହର ଇଲେକ୍ସନ ମେ କେ ପହଲେ ହର ହର ଚୁନାବୀ ସଭା ମେ ବୋଲତେ ହେ ଔର ବୋଲତେ ଆ ରହେ ହେ। ସ୍ୱାଭାବିକ ରୂପ ସେ 2024 କେ ପହଲେ ପୁରେ ଦେଶ ଭର ମେ ଆପ ଇସକୋ ଲାଗୁ କର ସକେଂଗେ ଔର ୟେ ଜିନ ଘୁସପୈଠିଓ କୋ ଆପ ନିକାଲନେ କି ବାତ କର ରହେ ହେ ୟେ ଲୋଗ ଜାଏଙ୍ଗେ କହାଁ ଇନକୋ ନିକାଲେଙ୍ଗେ କୈସେ ଇସକୋ ଇସକା ଏକ ଲିଗଲ ପ୍ରୋସେସ ହେ। यूएन का कन्वेंशन है उसके रूल्स तय किए गए इसके हिसाब से कार्यवाही हुई। स्वतंत्र साक्षात्कार रे अमित शाह कहिछंती जे पश्चिमबंग रे 2021 विधानसभा निर्वाचन रे एनआरसी एक प्रसंग हेबो। द्वि तृतीयांश संख्या गरिष्ठता सहित बीजेपी राज्य सरकार गठन करिवो बोली दृढ़ोक्ति प्रकाश करिछंती शाह। वेस्ट बंगाल में चुनाव आने वाले हैं एक डेढ़ साल बाद, वहां पर आप कैसे देखते हैं अपनी स्थिति आज? आपको क्या लगता है कि उस चुनाव में क्या होगा? देखिए, आप हरदम एक प्रेडिक्शन देते हैं। मैं मेरा प्रेडिक्शन अभी से कह देता हूं, 2/3 बहुमत से वहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। बंगाल में 2/3 बहुमत? 2/3 बहुमत से। आज आपका प्रेजेंस बिल्कुल ही नेग्लिजिबल। जब मैं 20 सीटें कहता था तब भी आप लोग मुझे इसे ही पूछते थे। 18 सीट हम पूरी जीत चुके हैं, 3 सीट पे 5-7 हजार के मार्जिन से गई है जी। और इतनी एट्रोसिटी और इतने रेगिंग के बाद, और जब भारतीय जनता पार्टी जीतेगी या नहीं जीतेगी ये बंगाल की जनता के मन में बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क था। आज वो क्वेश्चन मार्क नहीं है क्योंकि हम 18 सीटें जीत चुके हैं। और आपका वहां पर चेहरा कौन होगा? चेहरा तो अभी तय नहीं है, होगा या नहीं होगा वो भी तय नहीं है, परंतु बंगाल की जनता ने ये सरकार को निकालना वो मन बना लिया है और आज हम सबसे बड़ा विपक्ष बनकर उभरे। सौरव गांगुली आपसे मिले तो काफी मीडिया में चर्चा है कि वो चेहरा हो सकते हैं, मुकुल रॉय छोड़कर आए थे ममता जी को। सौरव जी के साथ राजनीति की कोई चर्चा नहीं, आगे भी नहीं होगी? अभी तो नहीं हुई है। तो आप ये ऐसा नहीं कह रहे हैं कि नहीं होगी, आगे हो भी सकती है? आगे कुछ भी हो सकता है मगर अभी कोई चर्चा नहीं। बिहार रे जेडीयू सह बीजेपी रा मतभेद नै चलिथिबा कल्पना जल्पना रे पुनच्छेद टाणिछन्ती शाह। ଆସନ୍ତା ବର୍ଷ ହେବାକୁ ଥିବା ବିଧାନସଭା ନିର୍ବାଚନରେ ନୀତିଶ କୁମାର ହିଁ ବିଜେପି ଜେଡିୟୁ ମେଣ୍ଟର ନେତୃତ୍ୱ ନେବେ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ଅମିତ ଶାହା। ଏକ ଅର୍ କ୍ରୁସିଆଲ ଷ୍ଟେଟ ଅଗଲେ ସାଲ ଡେଢ଼ ସାଲ ମେ ଇଲେକ୍ସନ ପେ ଜାଏଗା ବୋ ହେ ବିହାର, ଯହାଁ ପର ଆପନେ ନୀତିଶ କୁମାର କେ ସଙ୍ଗ ଗଠବନ୍ଧନ ମେ ଚୁନାବ ଲଡ଼ା ହେ, କୁଛ ନୋକଝୋକ ଚଲ ରହି ହେ, ତୋ କ୍ୟା ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି ବିହାର ମେ ଇସ ବାର ଅପନେ ଆପ ଅଲଗ ସେ ଚୁନାବ ଲଡ଼େଗି? ଦେଖିଏ, ଜେଡିୟୁ ଅର୍ ଭାଜପା କା ଗଠବନ୍ଧନ ଅଟଲ ହେ, दोनों पार्टियां साथ में चुनाव में जाएगी और हम नीतीश जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे। न्यूज 18 नेटवर्क ग्रुप एडिटर इन चीफ को एक्सक्लूसिव इंटरव्यू रे अमित शाह स्पष्ट करिछंती जे महाराष्ट्र विधानसभा निर्वाचन रे एनडीए विजयी हेले मुख्यमंत्री बीजेपी रु ही हेबे, बीजेपी एकाकी पूर्ण संख्यागरिष्ठता हासिल करिवो बोली शाह कहिछंती। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज 18 ओडिया। ବିବାଦୀୟ ଅଯୋଧ୍ୟା ଜମି ମାମଲାରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟରେ ଶୁଣାଣି ଶେଷ ହୋଇଛି। ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟଙ୍କ ରାୟ ଉପରେ ସାରା ଦେଶର ନଜର। ସେପଟେ ଅଖିଳ ଭାରତୀୟ ଆଖଡ଼ା ପରିଷଦ ଏକ ନୂଆ ଲଢ଼େଇ ପାଇଁ ଶଙ୍ଖନାଦ କରିଛି। ଆଖଡ଼ା ପରିଷଦର ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ କହିଛନ୍ତି ମୋଗଲ ଶାସନ ସମୟରେ ଯେଉଁ ସବୁ ସ୍ଥାନରେ ମନ୍ଦିର ଭଙ୍ଗାଯାଇଛି ସେ ସ୍ଥାନଗୁଡ଼ିକୁ ବିନା ବିବାଦରେ ହିନ୍ଦୁଙ୍କୁ ହସ୍ତାନ୍ତର କରିବା ସବେ ଆସିଯାଇଛି। ଅଯୋଧ୍ୟା ଜମି ମାଲିକାନା ବିବାଦ ମାମଲାରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟରେ ସରିଛି ଶୁଣାଣି।
सारा देश एवं राय को अपेक्षा करिछि। यार भितर अखिल भारतीय आखड़ा परिषद एक नुआ लड़ाई पर शंखनाद करिछि। आखड़ा परिषद राष्ट्रीय अध्यक्ष महंत नरेन्द्र गिरी काशी मथुरा और भोजशाला नहीं एक बड़ बयान एने मुस्लिम संप्रदाय आगे अपील भी करिछंती। मुगल शासन समय जो सब स्थान में मंदिर भंगा जा स्थानगुड़ी को बिना बिवाद रे हिंदू को हस्तांतर करने समय आसी जा। ये काशी मथुरा हम लोगों की मांग आज से नहीं अनादिकाल से है। जब से ये काशी विश्वनाथ मंदिर को ध्वस्त करके अपनी वहाँ मस्जिद बना लिया, अपने जन्मभूमि पे वहाँ कब्जा कर लिया। कि मुगल साम्राज्य जब आया तो मुगलों ने यही काम किया, जहाँ हमारे इष्ट देव थे उनको तोड़ के अपना मस्जिद बना दिया। तो आज हमारी सरकार है और हिंदुओं की सरकार है, तो आज जहाँ जहाँ ऐसे कार्य हुए हैं उनको पुनः हमारे सनातन प्रेमियों को लौटा देना चाहिए। और सारे मुस्लिम भाइयों से हमारा ये निवेदन है कि अब समय आ गया है, आप अपनी तरफ से एक हो करके देश प्रेम के नाते, एकता के नाते हमारा सहयोग करें। नेटवर्क 18 ग्रुप एडिटर इन चीफ राहुल जोशी केंद्र गृहमंत्री तथा बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह मथुरा काशी भली समस्त विवादीय स्थल प्रसंग में जानवाक चाहते हेले शाह मथुरा एवं काशी को नहीं सीधा सड़ख सेमिति किछि स्पष्ट मंतव्य देना हंती। हेले कहिछंती अयोध्या विवाद को नहीं सुप्रीम कोर्ट जहां भी निष्पत्ति नेबे ताकु सबु पक्ष मानि नेबाकु हेबो। और इस जजमेंट के बाद आपको लगता है कि जो जहां पे और जगह पे जो विवादित जैसे मथुरा और काशी, क्या वहां पर भी इस तरह की चीजें और आगे बढ़ेंगी? मुझे ऐसा नहीं लगता है, और इस प्रकार की सोच कोई कर भी नहीं सकता है क्या होगा, परंतु ये मसले का समाधान इस जजमेंट से हो जाएगा इसकी मुझे काफी आशा है। जो जजमेंट आएगा उसको दोनों समुदाय स्वीकार करेंगे। एवं संत जानिबा कौन भोजशाला विवाद किछ ऐतिहासिकों मतरे भोजशाला एक भव्य मंदिर रही थिला। 1305 मसीह अलाउद्दीन खिलिज एही भव्य मंदिर को भांगी देथिले। 1401 मसीह दिलावर खान घोरी एठारे मस्जिद निर्माण करथिले। इंग्रेज शासन समय एठारे पुणी थरे मंदिर निर्माण पई दाबी होइथिला, जहाँ कुने भोजशाला मंदिर विवाद बढ़िवारे लागिथिला। एसआई दुई धर्मर आस्था को नहीं एक व्यवस्था करने को उद्यम करिछंती। मुस्लिम संप्रदायर लोके प्रति शुक्रवार एठारे नमाज पाठ करुछंती, आउ हिंदू संप्रदायर लोके एठारे मंगलवार दिन पूजार्चना करुछंती। हिंदू पक्षर कहिबा कथा एठारे सरस्वती मंदिर रहिछि, सेपरि दाबी अनुसार 1669 मसीह काशी विश्वनाथ मंदिर को भंगा जाइथिला। कहा जाए औरंगजेब का निर्देश रे एही मंदिर को भंगा जाइथिला। मंदिर भांगी ज्ञान व्यापी मस्जिद तैयारी होइथिबा दाबी होइ आसुछि। हेले बहुत संख्यार ऐतिहासिक एभली दाबी उपरे प्रश्न उठाई अयोध्या भली एठारे भी विवादीय स्थल रही। एबे आसंतु देखिबा कौन रही मथुरा विवाद। मथुरा हेउछि भगवान श्रीकृष्ण जन्मभूमि। दाबी अनुसार ख्रीष्टपूर्व 80-50 मध्यरे एठारे मंदिर निर्माण होइथिला। हेले 1017 ख्रीष्टाब्दरे महमूद गजनी मंदिर को भांगी देइथिले। 1150 महाराज विजयपाल पुणि थरे मंदिर निर्माण करथिले, आउ 1660 कृष्ण मंदिर भांगी एठारे ईदगाह बना जाइथिला। मंदिर जमीर अधा अंशे तैयारी होई ईदगाह। उभय हिंदू और मुस्लिम विवादीय जमी उपरे निजर मालिकाना दाबी करी आसुछंती। अयोध्या रे भव्य राम मंदिर निर्माण कोटि कोटि हिंदूंकर आस्थार विषय पलटि सारिछि। ठीक सेहिपरि मथुरा रे कृष्ण भक्त एवं काशी को नै शिव भक्तंक मनरे एबे आशा संचार होईछि। ब्युरो रिपोर्ट, न्यूज 18 ओडिया। प्रदूषण को नै सबुठी चिंता, परिवेश बचाइबा पई लोकों भितर आरंभ हो सचेतनता। आउ एही क्रम तमिलनाडुर बेंटाकुड़ी लोके एथर इको फ्रेंडली दीपावली मनाइबाकु निष्पत्ति नेइछंती। दीपावली रे बाण फुटाइबाकु निष्पत्ति नेइछंती। गांव को आसुथिबा पक्षीक असुविधा को ध्यान रे रखी लोके एही निष्पत्ति नेइछंती। आलोकर पर्व दीपावली आसिबा सह लोके बाण फुटाइबाकु नै बेस उत्साहित थन्ति। बाण फुटाइबा द्वारा प्रदूषण एवं लोकंक स्वास्थ्य उपरे खराब प्रभाव पड़िबा सत्ते लोके बाण फुटाइबार मजा उठाइथान्ति। हेले तमिलनाडुर बेंटागुड़ी गाँ लोके लोकंक स्वास्थ्य प्रति नुहे बरम गृहपालित पशु और पक्षीक स्वास्थ्य प्रति बेस सचेतन थिबा मन हेउछि। पाखापाखि 38.40 हेक्टर परिमित बेंटागुड़ा पक्षी संरक्षित अभयारण्यकु अनेक समय रे देशी सह विदेशी पक्षी आसिथान्ति, आउ पक्षीक स्वास्थ्य प्रति एठाकार लोके बेस सचेतन। यहाँ आखिरे रखि बेंटागुड़ा खेला जाए प्रदूषण मुक्त दीपावली। दीपावली लोके बाण फुटाते नहीं,
ଯାହାଦ୍ୱାରା ବେଣ୍ଟାଗୁଡ଼ା ପକ୍ଷୀ ଅଭୟାରଣ୍ୟରେ ପକ୍ଷୀଙ୍କ ପ୍ରତି କୌଣସି ସମସ୍ୟା ସୃଷ୍ଟି ହେବ ନାହିଁ। ବେଣ୍ଟାଗୁଡ଼ି ହେଉଛି ତାମିଲନାଡୁର ସବୁଠାରୁ ପୁରୁଣା ପକ୍ଷୀ ଅଭୟାରଣ୍ୟ, ଯେଉଁଠି ପାଖାପାଖି 20 ଭିନ୍ନ ପ୍ରଜାତିର ପକ୍ଷୀ ରହୁଛନ୍ତି। ବେଣ୍ଟାଗୁଡ଼ିରେ ଲୋକେ ଏଥର ବାଣ ନ ଫୁଟାଇବାକୁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛନ୍ତି। ଏହା ପଛରେ ରହିଛି ଅନେକ କାରଣ। ଲୋକଙ୍କ କହିବା କଥା, ବାଣ ଫୁଟାଇବା ଦ୍ୱାରା ହେଉଥିବା ଶବ୍ଦ ପ୍ରଦୂଷଣ ଯୋଗୁଁ ପକ୍ଷୀଙ୍କୁ ନାହିଁ ନଥିବା ସମସ୍ୟା ହୋଇଥାଏ। କେବଳ ସେତିକି ନୁହେଁ, ପକ୍ଷୀଙ୍କୁ ଶାନ୍ତ ପରିବେଶ ସୃଷ୍ଟି ଲକ୍ଷ୍ୟରେ ଲୋକେ ଏଠାକାର ଧାର୍ମିକ ଏବଂ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ସମାରୋହରେ ଲାଉଡ୍ ସ୍ପିକରର ପ୍ରୟୋଗ ମଧ୍ୟ ଯଥେଷ୍ଟ କମ୍ କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିଥାନ୍ତି। ବେଣ୍ଟାଗୁଡ଼ି ଲୋକଙ୍କ ଏଭଳି ନିଷ୍ପତ୍ତି କୌଣସି ନୂଆ ନୁହେଁ। ପକ୍ଷୀଙ୍କ ଜୀବନ ରକ୍ଷା ପାଇଁ ବହୁ ଆଗରୁ ଉଦ୍ୟମ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି, ଆଉ ଏହି ପରମ୍ପରାକୁ ଲୋକେ ଆଜି ବି ପାଳନ କରିବାକୁ ବଦ୍ଧପରିକର। ପରିବେଶ ସହ ନିଜର ଏବଂ ପକ୍ଷୀଙ୍କ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ପ୍ରତି ବେଶ୍ ଧ୍ୟାନ ବି ରଖିଥାନ୍ତି। କେବଳ ସେତିକି ନୁହେଁ, ପ୍ରଦୂଷଣରୁ ରକ୍ଷା ପାଇବା ଏବଂ ପରିବେଶକୁ ବଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ ଦେଶକୁ ଏକ ବାର୍ତ୍ତା ଦେବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରି ଆସୁଛନ୍ତି ଏଠାକାର ଲୋକେ। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ। ଜାମ୍ମୁ ଓ କାଶ୍ମୀରର ଉଧମପୁରରେ ଡିଜିଟାଲ ଶିକ୍ଷା, ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କୁ ଡିଜିଟାଲ ମାଧ୍ୟମରେ ଶିକ୍ଷା ଦିଆଯାଉଛି। କେବଳ ସେତିକି ନୁହେଁ, ରାଜୌରିରେ ବେଟି ବଚାଓ ବେଟି ପଢ଼ାଓ ମିଶନ ଅନ୍ତର୍ଗତ ମହିଳା ସଶକ୍ତିକରଣ ଅଭିଯାନ ଚାଲୁଅଛି। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଗ୍ରାମୀଣ ଡିଜିଟାଲ ସାକ୍ଷରତା ଅଭିଯାନରେ ସାମିଲ ହେଲା ଆଉ ଏକ ଗାଁ ସ୍କୁଲ। ଜାମ୍ମୁ ଓ କାଶ୍ମୀର ଉଧମପୁରର ଏକ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ ଗ୍ରାମୀଣ ସ୍କୁଲରେ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କୁ ଦେଶର ଆଡଭାନ୍ସ ଶିକ୍ଷା ପ୍ରଣାଳୀ ସହିତ ସାମିଲ କରାଯାଇପାରିଛି। ଏଠାକାର ସ୍କୁଲରେ ଛାତ୍ରୀଙ୍କ ଶିକ୍ଷା ପାଇଁ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଲଗାଯାଇଛି, ଯାହାଦ୍ୱାରା ସ୍କୁଲର ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ କେବଳ ଯେ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସମ୍ପର୍କରେ ଜାଣିପାରିବେ ତାହା ନୁହେଁ, ପ୍ରୋଗ୍ରାମିଂ ସହିତ ନିଜକୁ ଆଡଭାନ୍ସ କରିବାରେ ସଫଳ ହୋଇପାରିବେ। ଫୋନ୍ଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଟ୍ୟାବ୍ର ବ୍ୟବହାର ସହିତ ଏହାର ଏକ୍ସପର୍ଟ ବି ହୋଇପାରିବେ। ସେପଟେ ସ୍କୁଲରେ ଡିଜିଟାଲ ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ନେଇ ଛାତ୍ରୀ ବେଶ୍ ଉତ୍ସାହିତ। इससे मुझे काफी कुछ सीखने को मिला। मेरे को फोन का यूज पता चला कैसे यूज होता है, मतलब और भी लैपटॉप वगैरह कुछ भी डिजिटल चीजें मैं यूज कर पाई, ऑनलाइन यूज कर पाई। कंप्यूटर और इंटरनेट एवं इंटरनेट रो देश दुनिया संपर्क रे सूचना बेस आराम रे मिली पारुछि। आ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एही साक्षरता अभियान को बेस प्रशंसा भी करिछंती छात्री। ଆଧୁନିକ ଶିକ୍ଷାର ମୁଖ୍ୟ ଧାରା ସହିତ ଯୋଡ଼ିବା ପାଇଁ ପଦକ୍ଷେପ ନେଇଥିବାରୁ ଧନ୍ୟବାଦ ବି ଜଣାଇଛନ୍ତି। और सर जैसे कि यहाँ पे हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने ये योजना चलाई है, टिकट की बुकिंग करवानी पड़ती थी हमें शहर में आकर के, अपना एक तो टाइम वेस्ट कर सर घंटे भर सर वहाँ पे लाइन में खड़े होकर के फिर जाके हमें ट्रेन की टिकट की जो सुविधा होती थी वो प्रदान होती थी। छात्रों को केवल जे डिजिटल शिक्षा दिया जाउछि ता नहि, ଭୂସ୍ୱର୍ଗର ବିକାଶ ପାଇଁ ମୋଦି ସରକାରଙ୍କ ପ୍ରତିଟି ଅଭିଯାନ ସଫଳ ରୂପାୟନ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ସେଥିମଧ୍ୟରୁ ବେଟି ବଚାଓ ବେଟି ପଢ଼ାଓ ଅଭିଯାନ ପ୍ରମୁଖ ଭୂମିକା ଗ୍ରହଣ କରିବାରେ ଲାଗିଛି। ବେଟି ବଚାଓ ବେଟି ପଢ଼ାଓ ଅଭିଯାନର ଏକ ଟିମ୍ ରାଜୌରିର ଦୂରଦୂରାନ୍ତ ଅଞ୍ଚଳରେ ମହିଳା ସଶକ୍ତିକରଣ ଅଭିଯାନ ଚଳାଇଛନ୍ତି। ମହିଳା ସଶକ୍ତିକରଣ ଅଭିଯାନରେ ସରକାରଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ଏଠାକାର ମହିଳାଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ବିଷୟରେ ତାଲିମ ପ୍ରଦାନ କରାଯାଉଛି। ଏଥିପାଇଁ ସମସ୍ତ ସାମଗ୍ରୀକୁ ମୁକ୍ତ ଭାବରେ ବଣ୍ଟନ କରାଯାଉଛି। କେବଳ ସେତିକି ନୁହେଁ, ସେମାନଙ୍କୁ ରୋଜଗାର ମଧ୍ୟ ଦିଆଯାଉଛି, ଆଉ ବଡ଼ କଥା ହେଉଛି ମହିଳାଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରସ୍ତୁତ ସାମଗ୍ରୀ ବି ବିକ୍ରି ହୋଇପାରୁଛି। ये जितनी भी स्कीम्स बनाई हैं, जब तक वो लोगों तक पहुंचेंगे नहीं, ग्रास रूट लेवल तक उनको अवेयरनेस नहीं आएगी, तो वो इन चीज़ों से यू नो दे जस्ट कांट टेक आउट मैक्सिमम आउट ऑफ दीज ऑल थिंग्स। तो इसका बड़ा बेनिफिट है, तो अगर ये लड़कियां सीखेंगी अपने पाँव पे खड़ी हो सकती हैं, तो जो सीख के नेक्स्ट अपना काम शुरू कर सकती हैं, अपना बिजनेस बना सकती हैं इससे। गारे डिजिटल साक्षरता अभियान हेउ कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान माध्यम रे महिला सशक्तिकरण हेउ, मोदी सरकार देश रो विकास सहित ଜାମ୍ମୁ ଓ କାଶ୍ମୀରର ବିକାଶ ପାଇଁ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତିବଦ୍ଧ ଥିବା ଏଥିରୁ ସ୍ପଷ୍ଟ ହେଉଛି। ଏଥିପାଇଁ କେବଳ ଯେ ଯୁବକ କିମ୍ବା ମହିଳାଙ୍କୁ ନୁହେଁ, ସ୍କୁଲ ସ୍ତରରୁ ଭୂସ୍ୱର୍ଗର ବିକାଶ ପ୍ରତି ଚିନ୍ତା କରିବା ଏବଂ ଏଥିପାଇଁ ଗମ୍ଭୀରତାର ସହିତ କାମ କରିବା ନେଇ ଯୋଜନା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯାଉଛି। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ। ସିଂହ ସହ ସାମ୍ନାସାମ୍ନି ଏଭଳି ଏକ ଘଟଣା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି ଦିଲ୍ଲୀ ଚିଡ଼ିଆଖାନାରେ। ଏନକ୍ଲୋଜର ଭିତରେ ଥିବା ସିଂହକୁ ଦେଖିବା ବେଳେ
हठात एनक्लोजर मध्यक डेई पड़े जड़े युवक आई सीधा पहुंची सिंहसाटे हेले किछि अघटन घटिबा पूर्वरु चिड़ियाखाना कर्मचारी माने बहु कष्टरे सिंह एनक्लोजर रु पर्यटकों को बाहर करिबारे सक्षम होइथिले। ठीक एमिति एक दृश्य 2016 रे हैदराबाद रो नेहुर चिड़ियाखाना रे भी देखिबा को मिलिथिला। सिंह एनक्लोजर रे मणिष दृश्य होछि दिल्ली चिड़ियाखाना रो आउ यहा कुने बेस किछि समय चिड़ियाखाना रे सृष्टि होइथिला होइछै। घटना थिला एही परि चिड़ियाखाना बुलिबाकु जाइथिले एही पर्यटक जनक एनक्लोजर सामना रे सिंह देखिबा बेले हठात एनक्लोजर मध्यकु टेई पड़िले पर्यटक आउ जाई सीधा पहुँचिले सिंह सामना रे। आगरे महाविपद सामना रे सिंह को देखि आगरे बसी पड़िथिले एमिति कि सिंह आगरे ठिया होई जाइथिले। तेबे किछि अघटन घटिबा पूर्वरु चिड़ियाखाना कर्मचारी माने बहु कष्ट रे सिंह एनक्लोजर रु पर्यटकंकु बाहर करिबारे सक्षम होइथिले। एथिपाई सेठारे थिबा 10 जण लोकंक सहायता नेइथिले चिड़ियाखाना कर्मचारी। सिंह सामना को जाइथिबा पर्यटक जनक मानसिक विषादग्रस्त बोली जणा पड़थिला। 4 वर्ष तळे दिल्ली भळी हैदराबाद रा नेहरू चिड़ियाखाना रे भी देखिबा को मिलिथिला एमिति एक दृश्य। 2016 मे मास रे एमिति किछि घटिथिला सिंघी देखिबा बेले ता सह करमर्दन करबा को जणे युवक एनक्लोजर मध्य को नेइ पड़थिले। एनक्लोजर भितरे थिबा पानी पार होई सिंघी निकट को जाइथिले युवक जनक सेतेबेले घटना नै चिड़ियाखाना रे हईचई सृष्टि होइथिला। परे ताकु सिंघी मुहरु उद्धार करा जाइथिला। मद्यपान करी एनक्लोजर रे पसिथिबा एही युवकर ना थिला मुकेश ओ घर राजस्थान रो सीकर जिल्ला रे। घटना परे सिंघी एनक्लोजर उच्चता वृद्धि करा जाइथिला। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया। भुवनेश्वर रे खोलिला प्रथम रोबो रेस्टोरेंट मणिष नुहंती एटी रोबोट लोकों को खाद्य परसिब चंपा और चमेली नामरे दुई जन रोबोट एटी ओइटर भाबे काम करिछंती। ग्राहकों को ऑर्डर अनुसार टेबल रे खाद्य जोगाइबा रोबोट केवल सेतिकि नुहे जन्मदिन थिले आपन को शुभेच्छा जणाइबो रोबोट अतिथि को स्वागत करिब खाद्य भी परसिब एभली एक नियारा अनुभूति मिलिबो रोबो सेफ रे जहां एबे उपलब्ध होईची स्मार्ट सिटी रे। मणिष नुहंती एठी रोबोट चंपा और चमेली आपन को खाद्य परसिबे। भुवनेश्वर रे खोलीची पूर्वांचल रे प्रथम रोबोट रेस्टोरेंट रोबो शेफ प्रथमे निज परिचय दे ग्राहकों को स्वागत करिबे रोबोट परे ऑर्डर अनुसार टेबल रे खाद्य पहुंचाइबे। सहररे प्रथम रोबोट रेस्टोरेंट नै बेस उत्साहित ग्राहक बहुत भल लगे देखिए यहाँ इनस्टाग्राम रे पोस्ट देखिली से आसिक देखिली बहुत खुशी लगुच कि रोबोट्स रो किछि भी नथिला एठी लाइक ईस्टर्न इंडिया रो फर्स्ट थिंग तो एटा माने बेंगलोर थरे देखथिली बट एठी किछि नथिला तो बहुत गर्व फील होछ कि एठी खोली छै एटा। बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि ये हमने पहले नहीं देखा था यहाँ कभी और भुवनेश्वर के लिए भी बहुत अच्छी बात है कि कुछ नया हो रहा है और इसलिए हम लोग ओपनिंग डे में भी आ गए हैं देखने के लिए कि कैसा क्या आगे हम लोग घुसे तो पहली नजर रोबोट्स पे ही गई। सहर रे भड़की भड़ी थीम रे रेस्टोरेंट रही छी तेणु किछि नुआ चिंता करी थिले रोबो सेफ मालिक जीत बासा। अन्य रोबो रेस्टोरेंट अपेक्षा एठी रही छी भिन्नता। साधारणतः रोबोट लाइन फॉलो करी थांती किंतु एठी साधारण मणिषंक भली जे कोनोसी बाट दे टेबल पाखरे पहुंचि परिबो। सेहिभळी जणे भल होस्ट भाबे लोकंक शुभेच्छा जणाइबो एमतिके आपणंक जन्मदिन शुभेच्छा मध्ये जणाइबो रोबोट। इंडिया जोठी भी रेस्टोरेंट खोलते सबुटा लाइन फॉलोअर ताको कहे लाइन फॉलोअर आम रोबोट रेस्टोरेंट से ना आम रोबोट रेस्टोरेंट गोटे मनीष भाया गोटे ये कर मैपिंग करागला प्रथम से आसिकी जितेबाला से जीव कि रिटर्न कर इट ट्राइज टू फाइंड मैंने से सब मानने मानने शॉर्टेस्ट पाथ से खोज देशर किसी स्थान रोबोट रेस्टोरेंट रही किंतु भुवनेश्वर रे एही रेस्टोरेंट रे रोबोट रो अनुभूति सहरवासी को एक भिन्न अनुभूति देव बोली आशा करा जाउछि। भुवनेश्वर रो कैमरामैन आशीष दास का सह शुभलक्ष्मी बड़ न्यूज 18 ओडिया। गोटे पटे 5G ओ मो सरकार सरकारी सेवा को स्वच्छ और त्वरित करबा पाई राज्य सरकार चलाइछन्ति अभियान किंतु आउ गोटे परे ब्लॉक ओ पंचायत स्तर रे उन्नयन कार्य पाई चलीछि बेधड़क पीसी कारबार बिल पास कराई देबा को लांच नेउछंती कनिष्ठ जत्रे। जाजपुर जिला कोरे ब्लॉक
ବନ୍ଦାଳ ପଞ୍ଚାୟତରେ ଠିକାଦାରଙ୍କୁ ଯନ୍ତ୍ରୀ ପିସି ମାଗିବାର ଠୋସ୍ ପ୍ରମାଣ ଆସିଛି ସାମ୍ନାକୁ, ଯାହାକୁ ନେଇ ପ୍ରଶାସନ ସ୍ତରରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯାଇଛି ଖୋଳତାଡ଼। ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକୁ ବେଖାତିର ରାଜ୍ୟରେ ବନ୍ଦ ହେଉନି ପିସି କାରବାର। ଏବେ ବି ପଞ୍ଚାୟତ ଓ ବ୍ଲକ ସ୍ତରରେ ସରକାରୀ ବାବୁମାନେ ବେଧଡ଼କ ନେଉଛନ୍ତି ଲାଞ୍ଚ। ସରକାରୀ ଯୋଜନାରେ ରାସ୍ତାଘାଟ, ପୋଖରୀ, ଆବାସ ନିର୍ମାଣ କାର୍ଯ୍ୟରେ ଠିକାଦାରଙ୍କଠାରୁ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ନେଉଛନ୍ତି ଯନ୍ତ୍ରୀ। ଏଭଳି ଏକ ପିସି କାରବାରର ଠୋସ୍ ପ୍ରମାଣ ଲାଗିଛି ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ ହାତରେ। ଯାଜପୁର କୋରେଇ ବ୍ଲକ ବନ୍ଦାଳ ପଞ୍ଚାୟତରେ ହୋଇଥିବା ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକଳ୍ପର ବିଲ୍ ପାସ୍ କରାଇଦେବା ପାଇଁ ଜଣେ କନିଷ୍ଠ ଯନ୍ତ୍ରୀ, ଠିକାଦାର ତଥା ସମିତି ସଭ୍ୟଙ୍କଠାରୁ ଲାଞ୍ଚ ବା ପିସି ମାଗିଛନ୍ତି। ଫୋନ୍ ଯୋଗେ ସମିତି ସଭ୍ୟଙ୍କୁ ଲାଞ୍ଚ ମାଗିଛନ୍ତି କନିଷ୍ଠ ଯନ୍ତ୍ରୀ, ଯାହାର ଅଡିଓ ଟେପ୍ ଲାଗିଛି ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ ହାତରେ। ଶୁଣନ୍ତୁ ସେ ଅଡିଓ ଟେପ୍। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର, ସେଇଟା ଟିକେ କ'ଣ ଟିକେ କମ୍ପ୍ରମାଇଜ କରିକି ସାର୍ କ'ଣ ଟିକେ କରନ୍ତୁ, ଗରିବ ଲୋକ ଆମେ ଆପଣଙ୍କ ଆମର 6,09,000 ବୁଝିଲ ନା, 79 କଟିଯିବ, ତା ବାଜର 30,000 ଭାଇ, ଇଏ ହେଲା 28,000, ଇଏ ହେଲା ହଉଛି ଆପଣଙ୍କ ହିସାବରେ ବୁଝିଲ ନା, ଇଏ ହଉଛି 20। ଶୁଣନ୍ତୁ କଣ କହୁଛି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ, ଗୋଟେ ମୋ କଥା ଶୁଣ, 6 ଦେବା ପାଇଁ ମୁଁ ଯୋଜନା କରିଥିଲି 2 ଅଙ୍ଗରେ, ଯଦି 7 କହୁଛନ୍ତି ଆପଣ 2 ଅଙ୍ଗରେ 3 ଅଙ୍ଗରେ 3 ଅଙ୍ଗରେ 7-7 କାଟିବି। ବନ୍ଦାଳ ପଞ୍ଚାୟତରେ 6,50,000 ଟଙ୍କା ବ୍ୟୟ ଅଟକଳରେ 3 କାମ ହୋଇଥିଲା, ଯାହାର ବିଲ୍ ପାସ୍ କରାଇ ଦେବାକୁ ଠିକାଦାର ତଥା ସମିତି ନୀଳାଦ୍ରି ଭୂଷଣ ସାହୁଙ୍କଠାରୁ ମୋଟ ବ୍ୟୟ ଅଟକଳର 8% ପିସି ପାଇଁ ଦାବି କରିଥିଲେ କନିଷ୍ଠ ଯନ୍ତ୍ରୀ ନଳିନୀ କାନ୍ତ ଚନ୍ଦ୍ର, ଯେଇ ପିସି ମାଗିବା କଥା ସ୍ପଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଠିକାଦାର ନୀଳାଦ୍ରି ଭୂଷଣ। ପଞ୍ଚାୟତବାସୀ ମଧ୍ୟ ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ବନ୍ଦାଳ ପଞ୍ଚାୟତରେ ପିସି କାରବାର ଯୋଗୁଁ ନିମ୍ନମାନର କାମ ହେଉଛି। ମଙ୍ଗଳା ନୋଡାଲ ସ୍କୁଲଠାରୁ ତାରିଣୀ ମନ୍ଦିର ରାସ୍ତା, ବ୍ୟାଙ୍କ ଛକରୁ ନୂଆସାହି ସ୍କୁଲ ରାସ୍ତା, ଆଦର୍ଶ ପୋଖରୀ ଖୋଳା ନାଁରେ ହୋଇଛି ବ୍ୟାପକ ଅର୍ଥ ହରିଲୁଟ। ସେପଟେ ଲାଞ୍ଚ ମାଗିବାର ଅଡିଓ ପାଇବା ପରେ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ତଦନ୍ତ ପାଇଁ ବିଡିଓଙ୍କୁ ଦେଇଛନ୍ତି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ। ଆମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ଦାୟିତ୍ୱରେ ଥିବା ନଳିନୀକାନ୍ତ ଚନ୍ଦ୍ର ସିଏ ଡାଇରେକ୍ଟ କାର୍ଯ୍ୟ କରିସାରିଲା ପରେ ଯେଉଁ ପିସିଟା ଆମର ତ କଣ୍ଟିଜେନ୍ସି ସିକ୍ୟୁରିଟି ବାବଦକୁ 7% ବ୍ଲକରେ ଅଟୋମେଟିକ୍ ଏଇଟା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫିସିଆଲ କଟିଯାଉଛି, ରେଷ୍ଟ ଯେଉଁ ପଇସାଟା ସେ 10%, 8%, 10%, 12% କାମ ଦେଖିକି ସେମାନେ ପିସି କାଟୁଛନ୍ତି। ବିଡିଓ ପାଖରେ କରିଛୁ ଆମେ, PD ପାଖରେ କରିଛୁ, କିନ୍ତୁ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ଗ୍ରହଣ କରାଯାଇନି। ଆମେ 8 ମାଗିଲା ପରେ ଏଇଟା 15 ଫାଇଲ୍ ବାହାରିଲା, 15 ଫାଇଲ୍ ବାହାରିଲା ଭିତରେ ଆମେ ଦେଖିଲୁ କାମ ଗୁଡ଼ା କୌଣସି ହୋଇନାହିଁ, ଯେ ତାକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଆତ୍ମସାତ କରିଦେଇଛନ୍ତି ପଇସା। 40-50 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କାର ଦୁର୍ନୀତି ହେଇଛି, ଏଥିରେ GRS, ସରପଞ୍ଚ, VLW, JE, ଆଷ୍ଟାଣ୍ଡ ବୋଧେ ଟପ୍ ଟୁ ବଟନ୍ ସମସ୍ତେ ଏଥିରେ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ ଅଛନ୍ତି। ସେଇଟା ତାଙ୍କ ଆଲିଗେସନ୍ ପିଟିସନ୍ ପାଇଲା ପରେ ମୁଁ 2 JE ଆଉ AEଙ୍କୁ ଡେପୁଟ୍ କରିଛି, ତାର ତଦନ୍ତ ଭାର ତାଙ୍କୁ ଦିଆଯାଇଛି, ସିଏ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ତଦନ୍ତ ରିପୋର୍ଟ ଦେଲେ ଯଦି ସତ୍ୟ ହୋଇଥାଏ ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ହେବ। ଫୋନ୍ରେ ସମିତି ସଭ୍ୟଙ୍କୁ ପିସି ମାଗିବା ସମ୍ପର୍କିତ ବାର୍ତ୍ତାଳାପ ନେଇ ଆମେ କନିଷ୍ଠ ଯନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଯୋଗାଯୋଗ କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିଥିଲୁ, କିନ୍ତୁ କନିଷ୍ଠ ଯନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହ ଯୋଗାଯୋଗ ସମ୍ଭବ ହୋଇପାରିନଥିଲା। ଯାଜପୁରରୁ ସୁଜିତ ମଲ୍ଲିକ, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ। ସମୟ ସରିଛି, ଫୋକସ୍ ପଏଣ୍ଟକୁ ଏଠି ରଖିବା, ନମସ୍କାର।